मध्य प्रदेश में एक बार फिर मौसम करवट लेने जा रहा है। मौसम विभाग के अनुसार 5 फरवरी को पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में नया वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक्टिव हो गया है, जिसका असर 10 फरवरी तक एमपी में देखने को मिल सकता है। इसके चलते प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में मौसम के अलग अलग रूप देखने को मिलेंगे। अगले 24 घंटे के लिए बिजली गिरने के साथ बारिश और ओलावृष्टि की चेतावनी जारी की गई है। मालवा क्षेत्र के कुछ जिलों विशेषकर मंदसौर, नीमच और राजगढ़ में बारिश का अलर्ट है। वहीं प्रदेश के उत्तरी हिस्सों खासकर ग्वालियर चंबल संभाग में घने कोहरे का असर आने वाले दिनों में देखने को मिलेगा।